नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं लेकर आया हूँ आज आपके लिए जीके के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। और जो मेरा नए फ्रेंड्स है, फर्स्ट टाइम इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन। नरेंद्र मोदी भारत के कौन से वे प्रधानमंत्री है? नरेंद्र मोदी भारत के प्रधानमंत्री है, तो कौन से नंबर पर प्रधानमंत्री बने? तो इसका आंसर होगा 15वें। नरेंद्र मोदी भारत के 15वें प्रधानमंत्री है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। रामनाथ कोविंद भारत के कौन से वे राष्ट्रपति है? रामनाथ कोविंद भारत के कौन से वे राष्ट्रपति है? इसका आंसर होगा 14वें। रामनाथ कोविंद भारत के 14वें राष्ट्रपति है। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं। वेंकैया नायडू भारत के कौन से वे उपराष्ट्रपति है? वेंकैया नायडू भारत के कौन से वे उपराष्ट्रपति है? तो इसका आंसर होगा 13वें। वेंकैया नायडू 13वें उपराष्ट्रपति है भारत के। दीपक मिश्रा भारत के कौन से वे मुख्य न्यायाधीश है? दीपक मिश्रा जो कि भारत के मुख्य न्यायाधीश है, तो कौन से नंबर पर बने मुख्य न्यायाधीश? तो इसका आंसर होगा 45वें। 45वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं दीपक मिश्रा। क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं। अरिजित पटेल जो कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर है, वो कौन से गवर्नर बने? तो इसका आंसर होगा 24वें गवर्नर। ओके फ्रेंड्स, कौन है वर्तमान में? अरिजित पटेल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर है। कौन से नंबर पर बने वो? 24वें नंबर पर। एनके सिंह वित्त आयोग के कौन से वे अध्यक्ष है? एनके सिंह वित्त आयोग के कौन से वे अध्यक्ष है? तो इसका आंसर होगा 15वें। एनके सिंह 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष है। क्वेश्चन नंबर 7 पे चलते हैं। भारत का कुल जनगणना क्रम कौन सा है? भारत का कुल जनगणना क्रम कौन सा है? तो इसका आंसर होगा 15वां। मतलब भारत में जब जनगणना करी तो वो 15वें बार करी थी। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। स्वतंत्र भारत का जनगणना क्रम कौन सा है? स्वतंत्र भारत का जनगणना क्रम कौन सा है? तो इसका आंसर होगा 7वां। मतलब स्वतंत्रता के बाद भारत में 7 बार जनगणना की जा चुकी है। ओके फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। के वेणुगोपाल भारत के कौन से वे महान्यायवादी है? के वेणुगोपाल भारत के महान्यायवादी है, तो कौन से नंबर पर बने? तो इसका आंसर होगा 15वें। वो 15वें नंबर पर महान्यायवादी बने हैं भारत के। 2014 का लोकसभा चुनाव का क्रम कौन सा है? 2014 का लोकसभा चुनाव का कौन सा क्रम है? तो इसका आंसर होगा 16वां। 16वीं बार लोकसभा चुनाव हुए थे 2014 में। ओके फ्रेंड्स, अगला होगा 2019 में 70वां बार। क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। वेतन आयोग का कौन सा क्रम है? वेतन आयोग का कौन सा क्रम है? इसका आंसर होगा 7वां। मतलब अभी जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है उनका कौन सा वेतन लगा है? 7वां वेतन लगा था। ओके फ्रेंड्स, कौन सा क्रम था ये? 7वां। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। वित्त आयोग का कौन सा क्रम है? वित्त आयोग का कौन सा क्रम है? तो इसका आंसर होगा 14वां। वित्त आयोग का 14वां क्रम है। 13वां क्वेश्चन देखते हैं। जीएसटी के अध्यक्ष कौन है? जीएसटी के अध्यक्ष कौन है? इसका आंसर होगा अरुण जेटली। अरुण जेटली जीएसटी के अध्यक्ष है। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। भारत के गृह मंत्री कौन है? भारत के गृह मंत्री कौन है? इसका आंसर होगा राजनाथ सिंह। ये भारत के वर्तमान गृह मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत की विदेश मंत्री कौन है? तो इसका आंसर होगा श्रीमती सुषमा स्वराज। ये भारत की विदेश मंत्री है। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप चाहते हैं मैं मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग की वीडियो अपलोड करूं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिए। और आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद।